हेलो दोस्तों, तो बड़े दिन के बाद वीडियो बना रही हूँ क्योंकि यहाँ जम्मू में बहुत ज़्यादा गर्मी हो गई थी मार्च के मंथ में ही। तो आज देखो कितना अच्छा मौसम है, क्लाउडी सा, थोड़ी सी हल्की हल्की सी सर्दी है और बहुत अच्छा मौसम है सुबह से। तो लग रहा है कि थोड़ी सी हल्की हल्की बारिश आएगी। तो आपके यहाँ पर कैसा मौसम है आप हमें बताइए कमेंट करके। ओके, बाय बाय, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।